गुड मॉर्निंग दोस्तों, मिनी ब्लॉग की सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। सुबह की शुरुआत होती है इस सुहावने मौसम के साथ और रिमझिम बारिश लगी हुई थी। और फिर मैं लगाता हूँ अपनी बैटरी को चार्ज में, क्योंकि 4 तारीख से यानी कि सोमवार से गेट खुलने वाला है। और फिर मैं बरसाती पहन के निकल लेता हूँ अनाया को स्कूल ले जाने के लिए। फटाफट से अनाया को स्कूल से लाता हूँ और फिर मैं सो जाता हूँ, क्योंकि आज दिन भर कुछ था नहीं करने को, बारिश हो रही थी। फिर शाम को उठ के देखता हूँ तो मौसम हो रहा था ख़राब। फिर फटाफट से किया डिनर करने के बाद फिर मैं चले जाता हूँ सोने के लिए। मिलते हैं आपको नेक्स्ट मनी व्लॉग में।